तो हेलो गाइस, वेलकम टू माय न्यू वीडियो। दोस्तों आज हम जानेंगे दोस्तों, ये है दोस्तों यूनिकॉर्न गाड़ी और इसका पिछला चक्का में कुछ अजीब सा आवाज आ रहा है दोस्तों, जो कि आप लोगों को पहले मैं सुना देता हूँ। इसमें ना दोस्तों अजीब सा आवाज आ रहा है, आप लोग सुन सकते हैं। जैसे कि मैं माइक लगाता हूँ दोस्तों, आप लोग अजीब सा आवाज आ रहा है दोस्तों। दोस्तों आज हम जानेंगे दोस्तों, पहले हम चक्के को खोल लेते हैं दोस्तों, उसके बाद में आपको दिखाते हैं दोस्तों एक्चुअली इसमें प्रॉब्लम क्या है, इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन किस तरह से निकालना है दोस्तों। सबसे पहले दोस्तों आपको चौदह का पाना से दोस्तों इस पट्टी बोल्ट को खोल लेना है, ड्रम पट्टी बोल्ट दोस्तों। उसके बाद में दोस्तों आपको 22 नंबर पाने से ये एक्सल का बोल्ट को बाहर निकाल लेना है। दोस्तों इसमें अजीब सा ही आवाज आ रहा है दोस्तों। एक्सेल को बाहर निकालते ही दोस्तों ये चक्का नीचे आ जाएगा दोस्तों, और आपको कुछ इस तरह से निकाल लेना है दोस्तों। आप लोग देख सकते हो दोस्तों, इस गाड़ी में दोस्तों लाइनर दूसरी गाड़ी के है दोस्तों, आप लोग देख सकते हो ये पल्सर गाड़ी के लाइनर है। इसमें पल्सर गाड़ी के लाइनर नहीं लगती है दोस्तों, इसमें एक्टिवा वाले लाइनर डालेंगे अभी हम। आप लोग देख सकते हो दोस्तों। तो आप लोगों ने देखा दोस्तों, ये होंडा के गाड़ी है दोस्तों, उसमें दोस्तों ये बजाज कंपनी के लाइनर डाल दिए है दोस्तों। आप लोग देख सकते हो ये बजाज के, इसके लिए दोस्तों इसमें थोड़ा सा आवाज आ रहा था दोस्तों। आप लोग देख सकते हो लाइनर, और इसमें लाइनर कौन सी गाड़ी के पड़ते हैं दोस्तों मैं आपको बताता हूँ दोस्तों। अभी ये हमने केबी कंपनी के लिया है दोस्तों, ये भी बहुत अच्छी कंपनी है दोस्तों। इसमें एक्टिवा गाड़ी के लाइनर लगते हैं दोस्तों, और इसमें बजाज कंपनी के लाइनर डाल दिए है दोस्तों। आप लोग देख सकते हो दोस्तों। इसको लगाना ऐसा है दोस्तों, आप लोग पहले स्प्रिंग को इस तरह से फंसा लेना है, उसके बाद में इसको इस तरह से। और वीडियो आपको अच्छा लगे दोस्तों, हमारा चैनल को सब्सक्राइब कर लेना दोस्तों। ये इस तरह से काम करता है दोस्तों, आप लोग देख सकते हो दोस्तों। हमने इसको भी अच्छे से साफ कर लिया है दोस्तों, आप लोग देख सकते हो। उसके बाद में इसको लगा लेते हैं इस तरह से। तो दोस्तों हमने चक्का को लगा लिया है दोस्तों, उसके बाद में कुछ इस तरह से पट्टी आती है, इसको लगा लेना है। उसके बाद में ये 22 का नेट को लगा लेते हैं। उसके बाद में दोस्तों ये पट्टी बोल्ट स्लिप था, हमने पट्टी बोल्ट को भी दूसरा डाल देंगे दोस्तों नवा, और इस तरह से बैठा लेंगे। उसके बाद में इस पट्टी को भी इस तरह से
बाद आपको इस तरह से लगाना है, एक लैंप के ऊपर एक बीच में उसको लगाना है, उसके बाद ब्रेक को लगाना है इस तरह से। उसके बाद इसमें कुछ देते हैं हम लोग, इसमें ट्राई कर देखिए, 22 मिनट ट्राई कर देखिए, उसके बाद आपको तो दोस्तों आप लोगों ने देखा दोस्तों हमने किस तरह से इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन निकाला दोस्तों। और पहले अभी मैं आपको आवाज़ सुना देता हूँ दोस्तों, पहले कैसा आवाज़ आ रहा था और अभी आवाज़ बिल्कुल ही बंद हो गया है दोस्तों। आप लोग देख सकते हो दोस्तों, मैं माइक लगा दिया हूँ दोस्तों, एकदम चक्का फ्री हो गया दोस्तों और आवाज़ भी अभी कुछ भी नहीं आ रहा है दोस्तों। तो दोस्तों आपको ये छोटा सा वीडियो कैसा लगा दोस्तों, कमेंट बॉक्स में जरूर लिखना दोस्तों। और हमारे चैनल पे पहली बार, चैनल को सब्सक्राइब एंड बेल आइकन को प्रेस कर लेना दोस्तों। मिलते हैं दोस्तों किसी नेक्स्ट वीडियो में, किसी नेक्स्ट दोस्तों, तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।